हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू दिस शॉर्ट्स। इस वीडियो में डबल ओ साउंड वर्ड से न्यू वर्ड बनाना सीखेंगे। मून, वुड, लुक, पुअर, बुक, फुट, कूल, फूड, मूड, soon, noon, zoom, room, tool, root, fool। मिलते हैं नेक्स्ट क्रिएटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। थैंक यू स्टूडेंट्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।